माशाल्लाह माशाल्लाह जी। ये छपरियाँ की मस्जिद, जामा मस्जिद छपरियाँ का काम स्टार्ट है और ये अभी शटरिंग स्टार्ट हो गई है। लंटर के लिए बीम वगैरह, कॉलम वगैरह पहले ही कंक्रीट हो चुके हैं। और ये हैं हमारे मुंशी वैद साहब, ये हैं जी अब्दुल रऊफ साहब और इब्रार साहब। माशाल्लाह जी। खैर हज़रात से गुजारिश है कि इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। और ये जो कुछ वाल्स वगैरह हैं जो कंक्रीट हो रही हैं, आरसीसी वाल वगैरह, ये शटरिंग का काम ज़रूर स्टार्ट है। ये हमारे मौलाना साहब हैं, कारी सोहेल साहब। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। एक दो दीवारें थी जो कंक्रीट हो रही हैं, आरसीसी दीवार, मिक्सर मशीन। ये हमारे इस तरह की कंक्रीट हो रही है अभी दीवार की। ये जामा मस्जिद छपरियाँ की तोसी का काम हो रहा है।
अभी चाची रहे अफर साहब सही मसाला बनाया या वैसे सर सही कंक्रीट मसाला बनाया इस टाइम मिक्सिंग सही हुई मुंशी नहीं पहले बनी जी मुंशी साहब ये जी मुंशी वहीद साहब हाल मुकीम लासराई छपरिया लासराई